दोस्तों एक फ़ॉल्ट मिला है और ये थोड़ा सा काफ़ी लोगों के सामने ये फ़ॉल्ट आता है, लेकिन वो एनालाइज़ नहीं कर पाते हैं क्या फ़ॉल्ट है। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। तो ये आवाज़ आता है, देखिए गियर से आवाज़ आने लगा है, ठीक है। काफ़ी तेज नॉइज़ आता है, इस तरह से आवाज़ आता है, ठीक है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे चेक करेंगे क्या एग्जैक्टली फॉल्टी है। तो मैं बताना चाहूँगा कि जिधर से आवाज़ आता है आपको पता होगा कि नॉइज़ उधर से ही आता है, ठीक है। तो उसी हिस्से को खोलना है। तो फिलहाल हम इस वाले गियर असेंबली खोलेंगे। खोलो अभी से ज़रा। तो गियर असेंबली खोलने के लिए ऐसे हम करके खोलते हैं कि जो गियर है वो हमें आपको पता नहीं है तो क्या प्रॉपर अलाइनमेंट हो, ठीक है। हम सीधा प्लेट को निकालें, ठीक है। तो ये 10-20 या 10-22 कोई भी प्रिंटर हो तो उसमें ये नहीं, उसमें नॉइज़ करता है। तो क्या होता है कि गियर असेंबली से रिलेटेड फॉल्ट होता है, ठीक है। या कई बार फ्यूजर रोटेट नहीं करता तो उसके वजह से भी होता है। गियर वगैरह क्या होते हैं ख़राब हो जाते हैं, उसके वजह से भी ये प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम गियर चेक करेंगे। तो ये भी ऑलमोस्ट ठीक है हमारा गियर। देखिए कई बार ये वाले गियर ख़राब हो जाते हैं तो भी ये प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सब गियर ठीक लग रहे हैं ऑलमोस्ट। आपको एक एक गियर को चेक करना है, कोई स्लिप तो नहीं कर रहा, ठीक है। तो दूसरा चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, ये कहाँ पे पुल्ली होती है, इसकी पुल्ली जो देखोगे वो होती है मोटर की, ठीक है। तो उससे भी प्रॉब्लम से आते हैं, आवाज़ करता है, ये घिस जाता है, ये कट जाता है। देखिए ये गिर जाता है तो यहाँ से क्या करता है, स्लिप करने लगता है। तो फिलहाल ये ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, इसको कवर कर लेते हैं। लगाओ कवर, फिर दोबारा देखते हैं क्या बता कोई अलाइनमेंट ख़राब हो तो इसकी वजह से भी होता है, ठीक है। तो आपको सही से सेट कर लेने हैं, फिर आपको चेक करने हैं। तो हम क्या करेंगे, पैक नहीं करेंगे, ऐसे पुश करके देखेंगे, ठीक है। अब ऑन करना। तो देखिए यहाँ पे जो रिले है, रिले वाली ये वाली गियर काम नहीं कर रही है, वो तो अलग मैटर है, ठीक है। तो ये जो हमारी असेंबली है ना, ये वाली जो पिकअप रोलर असेंबली है, ये घूम नहीं रही है, ठीक है। तो पहले हम इस पहले पेच लगाएंगे दो, फिर आपको हम दिखाएंगे कि बिहाइंड द सीन क्या है। पेच लगाओ, पेच पेच दो पेच लगाओ, इधर और एक इधर पेच। फिर हम इसको भी देखेंगे, ये गियर नहीं घूम पा रही है क्लियरली, ठीक है। तो ये पिकअप असेंबली से प्रॉब्लम है, कोई नहीं, आप लगाओ। हमारा गियर ठीक है, हमने चेक कर लिया, फिजिकल वेरीफाई कर लिया। तो इस तरह से आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है और जो है आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे पकड़ में आ जाएगी, ठीक है। कोई गियर फॉल्टी नहीं है तो उससे आपको उसको टेम्पर नहीं करना है। आपको फिजिकली कहीं स्लिप वगैरह दिखे, घिस वगैरह जाता है तो पता चल जाता है, ठीक है। एक पेज इधर भी लगा दो, सब लगा दो, अब इससे प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। तो इसमें आपको ऐसे ट्रबल शूट करना है, ठीक है। इससे आपको, तो एक बार हम पेच लगा लेते हैं, फिर आपको डिटेल में बताते हैं। पूरा ये वीडियो देखिए, स्किप मत करिए। एक इधर और एक इधर, ठीक है। इस तरह से गियर असेंबली खोलना है और पैक करना है आपको, और चेक भी करना है, हमने बता दिया कैसे चेक करना है, ठीक है। तो देखिए इधर पिकअप असेंबली होता है, तो हम क्या करेंगे, इस रोलर को निकालेंगे, सॉरी कार्ट्रिज को निकालेंगे। तो देखिए ये जो पिकअप असेंबली के नीचे, अब देखिए एक प्रॉब्लम हमें, हम खोल के देखा मैंने, तो पिकअप रोलर तो यहाँ पे निकल चुका है, जिसकी वजह से पिकअप रोलर फंस गया, तो ये रोलर को घूमने नहीं दे रहा है, ठीक है। ये देखिए ये फॉल्ट है। तो हमने डायरेक्ट गियर असेंबली खोला, लेकिन आपको सबसे पहले ये चेक करना है हिस्सा, कई बार अटक जाता है। देखिए ये घूम गया है, इधर इस साइड में देखेंगे तो घूम गया, जो कि यहाँ होना चाहिए नीचे, ठीक है, पोजीशन को, जिसकी वजह से चल नहीं पा रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसको निकालेंगे। अभिषेक निकालो ये रबर, हाँ ध्यान से, रोलर ऊपर टूट ना जाए, हाँ
अब निकालो आप केयरफुली। ठीक है, तो ये निकल चुका। देखिए ये जो है ये टूट ना जाए, ठीक है, जिसके वजह से तो ये किसी ने यहाँ पे ज़्यादा वो कर दिया, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पिकअप रोलर लगा के देखने के बाद और उसके बाद से हम क्या करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे, सिर्फ टोनर लगा के बंद कर देंगे, ठीक है। फिर हम वो रोटेट हो जाएगा प्रॉपर होम पोजीशन पे, तो फिर हम इसमें वो लगाएंगे पिकअप रोलर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा आवाज़ है वो ख़त्म तो हो जाता है वन टाइम के लिए, ठीक है, लेकिन फिर भी नॉइज़ कर रहा है। तो देखिए यहाँ पे हमने लगा लिया है क्लियरली, और अब दोबारा लगा के चेक करते हैं। तो इस प्रॉपर होम पोजीशन पे आ चुका। देखिए यहाँ पे कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा, आवाज़ बंद हो गया, ठीक है। तो आपने देखा कि किस तरह से फॉल्ट होते हैं, किस तरीके से आते हैं। प्रॉब्लम भी हमारा सॉल्व हो चुका है और रोलर भी हमारा रोटेट कर रहा है, ठीक है। तो चलिए हम इसको हम टेस्ट पेज लेके देखते हैं। तो उधर अभी हम इसमें लॉजिक कार्ड लगाएंगे, लॉजिक कार्ड हमने निकाल रखा है। देखिए यहाँ पे प्रॉपर रोलर घूम रहा है, कोई आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। दोबारा से बंद करके दिखा देता हूँ, ये देखिए। तो प्रिंट लेकर और देख लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ईजी तरीका था, हमने अभी देखा था टेक्निकली जो भी। तो एक बार और दिखा देता हूँ आपको कैसे करना है, कौन सा होम पोजीशन होता है। देखिए ये दो लॉक होते हैं साइड में, इधर और इधर, ये दोनों आपस में मिले होना चाहिए, ठीक है। और ये अपना पिकअप रोलर यहाँ पे होना चाहिए होम पोजीशन पे, ठीक है। तो चलिए कार्ड लगा के प्रिंट आउट लेके दिखाते हैं। पहले कार्ड लगा लें। देखिए दोस्तों, प्रिंट कमांड दिया और इधर प्रिंट टेक्स्ट आ गया और पेज भी पिक कर लेगा, कोई आवाज़ भी नहीं है, इंजन भी घूम रहा है प्रॉपर तरीके से, ठीक है। और देखिए पेज पिकअप कर लिया, लेकिन यहाँ पे आने के बाद आवाज़ करने लगा। तो हमें लग रहा है कि जो इस तरह से आपको करे, यहाँ पे आके आवाज़ करने लगे, तो आपको डायरेक्टली चेक करना है। देखिए यहाँ पे पिकअप रोलर घूम चुका है, ठीक है। तो जो हमारे गियर पिकअप असेंबली है, देखिए यहाँ से रिलीज होकर निकल चुका है, क्योंकि ये ड्यू टू ये लॉक यहाँ पे क्या हो गया कि फैल गया है, या बाहर की तरफ ये दोनों लॉक झुक गए हैं, ठीक है। तो देखिए ये रोलर यहाँ पे लूज़ हो गया है, ठीक है, निकल गया, इजेक्ट हो चुका है इससे। तो ये आपको क्या करना होगा, ये असेंबली चेंज ही करना होगा नीचे, पिकअप असेंबली, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।